डबल लगी। अरे ले चल मैं ना बंदा तैयार हुआ। ऐसे हाँ हाँ वही तो उड़ान जाए ना ऐसे का ऐसे ऐसे घुमाना था हाँ वैसा हाँ वो एडान जाए ना बे भूसा रे काय में हो दिल्ली लंदन में बिठा दे आओ बे कैमरामैन वहाँ पर पानी का डिग्गी है उसको लेकर आना भाई गाने डाल साले दाना ठोक दी थी रे हो गया बे ला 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 आंदे आंदे हो गए बस हो गए ये हाँ ना गहूँ पर जो खड़ा होगा ऊपर में और ओहरा दिखा दे ठीक है बढ़िया कहाँ से अबे देख बोले बात कर हाँ जरा रे किलो रे सब खुल जा ऊपर पर चालू करबो ए थोड़ा से कर सेंटी हो जरा था चार चक्कर आने आगे कर ले आओ आगे कर चक्कर ले खड़ा से आगे कर ले तान पे ले कैमरामैन ले चल रहे बारीकी चल चरण इधर अबे अबे पाइप में नहीं पाइप में है ना पाइप में नहीं ना पड़ा हुआ गरम हो सिनेमामेटिक बनाऊं इससे करके पानी डाला देख दे रे अगुआत ला देखा अबे ये ढक्कन लगती क्या और लग गरमों के दांत निमिजन के सन का एकदम बरसात के सन का
उतरे এটা খুলবো স্যার কে दे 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 এটা খুলবো का हेगले खरे पडे रे अबे दूर रे चिटाकी रे पण हात कपडा झाले कपडा कपडा उपला झाले कपडा उपला कपडा लातो तो काबर फेका था तोला ठंडा पाणी डायरेक्ट लगी जा ठंडा पाणी लातो बोललो कपडा महादेवीला लागलं खूप पाहता जाना तो जा कुठे काय हां हात खोल दे हट रे हट रुक जा भाई रुक जा रे रुक जा क्लियर आवाज सुनाते कॅमेराला छट्टे काय घेईन काय नाही अबे 3 मानो डबका तेन सुना ही पेट बाजा सो कर बोल बोल भोसरे लगी पापू तो वो तू पारा जाए बट डब्बा पानी भरा ही देखबे का काय जाते मुलं जाते आ पाणी आ जाऊ मैं पानी